देखिए दोस्तों, घर पे जो बाइक लगा रहता है, बोलता है लोग कि बारिश में द्वार पे मतलब नहीं रहेगा बाइक। और यहाँ पे जो कंपनी में हम लोग आए हैं, टोटल गाड़ी मतलब बाहर ही सड़ रहा है। इसका कोई जिम्मेदारी नहीं है। घर पे जाते जाते इसका इज्जत बढ़ जाता है। यहाँ पे देखिए बारिश में पूरा भीग रहा है। एक कंपनी है, कंपनी से ओवर हो गया है तो यहाँ पे स्टॉक में लगा हुआ है। ये देखिए, ये देखिए। और यहाँ पे बाइक जो है ना पूरा पानी में, घास भूसा सब जाम गया है, इतने दिन से लगा हुआ है। और हम लोग आए हैं बाइक खरीदने। ये बताइए भाई, बाइक जो ये सड़ रहा है, क्या बोलेंगे आप? नहीं सड़ ही रहा है, जो पानी में आप पैसा लाइए, अभी दे दे रहे हैं आपको। कोई ले जाएगा, सारा सामान थोड़े नहीं, घर पे जो जाता है तो इसका पोज बढ़ जाता है। काहे? देखिए मार्केट में आपको पूजा का सामान खरीदेगा, उसका इज्जत नहीं रहता है। सही बात है। लेकिन घर पे लेके जाइएगा ना, पूजा का सामान है, कोई छूना मत। अच्छा, ऐसे होता है, सेम टू सेम है। इसके मतलब जिसका फैक्ट्री जा होता है उसका कोई वैल्यू नहीं रहता है। फैक्ट्री में सामान का कोई वैल्यू नहीं रहता है। वहाँ से बाहर जाने के बाद उसका औकात का पता चलता है। चलिए, औकात क्या है? आपका घर में वैल्यू है मेरा घर में हम तो वैल्यू है, बस बारिश में भीजते तो सब कुछ बोलता है। तो वही ये देखिए भाई लोग कितना मतलब पानी में भीज रहा है।